गुड मॉर्निंग गाइस। वाओ, ये हमारी ट्रेन। वाओ, ये अभी हम नई लाए हैं। ओह, ये देखो दो डॉगीज। वाओ, ये हमारी कार है, ये हमारी रिक्शा। ओके। ओह, तो आज हम यहाँ पर खोदने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना। ओके। ओह, ये देखो बिना छत वाली कार। ओह, ये कहाँ जा रही है? ओह, अरे लगता है ये दीवार पर चढ़ेगी। वाओ, ओ नो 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 नो, ओ गिर गई। वाह, चलो उसको साइड में रखते हैं। आज हम यहाँ पर खुदाई करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना। ओ हमारी चुटकू गाड़ी। ओ जेसीबी। वाह, टर्बो। चलो चलो जेसीबी, आज खुदाई करते हैं। चलो। ओ तो सबसे पहले यहाँ पर खुदाई करेंगे हम। देखते हैं क्या निकलता है। ओके। पहली बार में कुछ दिखाई दे रहा है। वाह, ये क्या है? ये तो एक हॉर्स है। वाह, एक छोटा सा घोड़ा। वाह, देखो कितना मस्त है। चलो इसको साइड में रखते हैं। ओके। और भी कुछ निकलेगा। वाह, तो यहाँ पर खोदते हैं। वाह, कुछ दिख रहा है हल्का हल्का ब्लू कलर का। वाह, ये क्या है? ये तो हमारा चुटकू हाथी है। वाह, देखो कितना छोटा सा हाथी है। वाह, कितना मस्त है। चलो इसको भी साइड में रखते हैं। ओके। वाह, आगे अब क्या निकलेगा? चलो जेसीबी जल्दी से खुदाई करो। अरे कुछ दिखाई दे रहा है। वाह, ये क्या है? अरे हाथ में लेना पड़ेगा। ये तो हिप्पो है, छोटा सा हिप्पो का बच्चा। वाह, चलो इसको साइड में रखते हैं। चलो जेसीबी यहाँ पर खुदाई करो जल्दी। वाह, यहाँ पर कुछ होगा। वाह, कुछ दिखाई दे रहा है। वाह, अरे कुछ बड़ा है ये तो। वाह, वाह, ये देखो। अरे ये क्या है उस पर काले कलर का? वाह, चलो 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 इसको साइड से मिट्टी हटाते हैं। वाह, कुछ जबरदस्त दिख रहा है। तो चलो इसे बाहर निकालना पड़ेगा। ओके। ये तो हमारी जंबो कार है। वाह, ये हमारी नई कार है। वाह, दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।